दूसरा आपके यहाँ आने के बाद सबसे पहले आके नो सर्जरी, सेकेंड आके नो बेड रेस्ट और थर्ड आके नो साइड इफेक्ट। हाँ। मैं 5 मिनट खोल नहीं सकता था, किसी को बच्चे को लेके या मैं खुदना तो 10 मिनट 15 मिनट तो पेन ज़्यादा, बैक पेन ज़्यादा हो जाता था ऐसा। और दूसरा आके नीचे ग्राउंड में बैठ नहीं सकता था, ग्राउंड में नीचे बैठ के खाना नहीं खा सकता था, ऊपर बैठ खाना खा सकता था। 3 महीने का कोर्स एहतशाम गया मुझे किए। 3 महीने कोर्स से पहले ही मैं नीचे बैठकर खाना शुरू किया। दूसरा आके आराम से खुद के कितने भी घंटे 1 डे फुल डे वर्क साइट में जाकर खुद का आराम से काम करके आता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से। मैं जगह डॉक्टर के पास गया, सब पूरे बेड रेस्ट ही बोले मेरे को, 1 महीना 10 डेज 15 डेज 40 डेज 30 डेज मैक्सिमम सब बोले। एहतशाम भाई फर्स्ट टाइम आने के टाइम तो मेरे को बेड रेस्ट यहाँ पे आपके यहाँ ट्रीटमेंट में कोई भी नहीं, ऐसा बेड रेस्ट नहीं है हमारे एहतशाम भाई मुझे बोले। ट्रीटमेंट की वजह से बेहतरीन से बेहतरीन अच्छा हूँ, बेहतरीन से अल्लाह से। मैं स्पोर्ट्स खेलता था जैसे कि वॉलीबॉल क्रिकेट, वो सभी पूरा स्टॉप हो गया था मेरा। अब वो भी स्टार्ट करके वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ट्रीटमेंट उसका अच्छा एफर्ट जाके अल्हम्दुलिल्लाह एहतशाम भाई को अल्लाह का शुक्रिया अदा है, एहतशाम भाई का बहुत बहुत जज़ाकल्लाह। ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತುಹು. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ. ನ್ಯೂ ಕೇಸ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಆಗಿದೆ. ನ್ಯೂ ಕೇಸ್ ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಮತ್ತೆ ಅಗೇನ್ ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಸಕ್ಸಸ್. ಓಕೆ ನೋಡಿ, ಬಲ್ಜ್ ಆಗಿರೋದು ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಇತ್ತು, ರಿಪೋರ್ಟು ಇದೆ. ಬಹಳ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು ಪೇಷಂಟ್ಗೆ. ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಅಲೈನ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟು ಮತ್ತೆ ಪೇಷಂಟ್ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡೋಣ. ಓಕೆ, ಇವಾಗ ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಅಲೈನ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಅಲೈನ್ಮೆಂಟ್ ಆದಮೇಲೆ ಮತ್ತೆ ಪೇಷಂಟ್ ಜೊತೆ ಮಾತಾಡೋಣ. फ्री छोड़ो, फ्री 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 छोड़ो, ये नेक क्रॉस करो, सांस लो आराम से, आराम से सांस लो, आराम से फ्री फ्री फ्री। हाँ ओके, ये से फ्री छोड़ो, क्रॉस करो, ये पैर फोल्ड करो, आराम से रिलैक्स, रिलैक्स रिलैक्स, फ्री छोड़ो फ्री छोड़ो फ्री छोड़ो फ्री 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 फ्री। Yes, sir. Yes, sir. ये है नंबर। Reach one, reach. Okay, just relax. सीधा बैठो, बैठ जाओ मेरे तरफ। Reach. Free. फुरखान और अगेन डिस्बल सक्सेस हुआ। जैसे कि डिस्बल्स का इलाज नहीं है कहती, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास हर एक पेशेंट डिस्बल्स सक्सेस हो रहा है। जैसे कि हर एक पेशेंट का रिपोर्ट सक्सेस आ रहा है और पेशेंट्स जितने भी पेशेंट्स हैं तो उनका अल्हम्दुलिल्लाह उनका फीडबैक जो है आराम है। तो अगेन ये डिस्बल्स था, इनको बहुत दिनों से तकलीफ थी, अल्हम्दुलिल्लाह अब नॉर्मल है अल्लाह के फजलो करम से। फिर इनसे पूछेंगे इंशाअल्लाह
जी, आपको कब से तकलीफ थी? मुझे अल्हम्दुलिल्लाह 6 साल से थी। टैबलेट्स तो खा खा के तंग आके छोड़ दिया। फिर लास्ट एक 6 मंथ बिफोर फिर मैं अगेन वेट थोड़ा उठा के फिर डिस्पल्स हो गया था। फिर स्कैनिंग कराया, स्कैनिंग इधर है के सामने, उधर डिस्पल्स हो गया है बोल के रेस्ट करो बोल के भेज दिए। फिर मेरे को कोई ट्रीटमेंट कराया तो शाम सर के पास जाओ, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन से बेहतरीन ट्रीटमेंट मिलता बोल के फिर एक बार दिखा लेंगे बोल के पैसा में आया। दिखाने के बाद मेरे को वो डिटेल्स पूरा समझाए, वे अच्छे से समझाए कैसा करे तो कैसा होता बोल के। तब मुझे एक दिल में खुशी भी अच्छा भी दिखा, ये बोलने से सही बात है बोल के। फिर मैं ट्रीटमेंट लगातार 3 महीने कराया। 3 महीने ट्रीटमेंट जब फर्स्ट सेकेंड टाइम करने के टाइम तब मेरे को रिजल्ट आया। क्या रिजल्ट आया बोला तो बेहतरीन, अपने आप को अच्छा फील। मैं 5 मिनट खोल नहीं सकता था, किसी को बच्चे को लेके या मैं खुद ना तो 10 मिनट 15 मिनट तो पेन ज्यादा, बैक पेन ज्यादा हो जाता था ऐसा। और दूसरा आके नीचे ग्राउंड में बैठ नहीं सकता था, ग्राउंड में नीचे बैठ के खाना नहीं खा सकता था, ऊपर बैठ खाना खा सकता था। 3 महीने का कोर्स कहते शाम गया मुझे दिए। 3 महीने कोर्स से पहले ही मैं नीचे बैठकर खाना शुरू किया। दूसरा आके आराम से खुद के कितने भी घंटे 1 डे फुल डे वर्क साइट में जाके खुद का आराम से काम करके आता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से। और एहतशाम भाई की दुआ के ट्रीटमेंट की वजह से बेहतरीन से बेहतरीन अच्छा हूँ, बेहतरीन से अल्लाह पर से। और तीसरा देखे मैं स्पोर्ट्स खेलता था जैसे कि वॉलीबॉल, क्रिकेट, वो सभी पूरा स्टॉप हो गया था मेरा। अब वो भी स्टार्ट करके वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ट्रीटमेंट, उसका अच्छा एफर्ट देखे अल्हम्दुलिल्लाह एहतशाम भाई को अल्लाह का शुक्रिया अदा है। एहतशाम भाई को बहुत बहुत जज़ाक। बस देखो, अभी यहाँ पे कुछ चीजों का आपको तकलीफात है क्या, जैसे कि सब बोलते हैं बेड रेस्ट करने के लिए, तो आपको क्या एक्सपीरियंस चाहिए हमारे पास? अल्हम्दुलिल्लाह आके यहाँ आने के बाद सबसे पहले आके नो सर्जरी, सेकेंड आके नो बेड रेस्ट, और थर्ड आके नो साइड इफेक्ट। हाँ। ये सब मुझे मिला, बहुत बेहतरीन, अच्छा भी दिखा, अच्छा रिजल्ट भी आया और हेल्थी भी हूँ। और नो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आराम से मैं चल सकता हूँ, आराम से अपना काम कर सकता हूँ। अब सब कुछ गुजारा बेहतरीन से बेहतरीन है जी। कि आपको जो ट्रीटमेंट के दरमियान जो जो करे, आपको आपकी एक्सपीरियंस बोल सकते हैं। जब अपने सर ने मेरे को बताया था बेड रेस्ट नोट बेड रेस्ट बोल के, तो उसी हिसाब से मैं अपने बाइक में भी जा सकता था, बाइक में जाता था, ट्रैवल करता था, मेरा आगे सही वर्क रहता है, ऐसा वो करता था और ट्रीटमेंट भी कराता था। कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी, दिक्कत तो नहीं होगी। जी ठीक है। देखो, अल्लाह के फजलो करम से जो भी इतने सारे डिस्बल्स थे, इतने सारे, देखो सर्वाइकल में था और लोअर में था डिस्बल्स, और 5 ईयर से ये तकलीफ उठा रहे थे। तो हमारे यहाँ नो बेड रेस्ट, नो साइड इफेक्ट, नो सर्जरी, बिना सर्जरी के सब चीज नॉर्मल होती है। तो फुरकान भाई, ये रेटिंग जो है देखो, ये फुरकान भाई किया है जी, ये पूरा लिखे हैं। तो इनकी एक्सपीरियंस और इनको जति जति आराम हुआ है वो लिखे हैं जी। ये आप ही का है ना? हाँ, ये मेरा ही है, रिपोर्ट है इनका, फुरकान, ओके, रिपोर्ट है। तो खुद अपनी रेटिंग में लिखे देखें। ओके सर, थैंक यू।